अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एक नया डिज़ाइन और एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। डिज़ाइन देखिए। चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये डिज़ाइन हमने कैसे बनाया है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, फेस मास्क बैंड मुकम्मल हो जाने के बाद इसका साइज़ कितना है और हम इसको किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। याद से, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक और शेयर कीजिए। चलें हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं।
चेन जो हमने बनाई हुई है डबल क्रोशिया से, यहाँ पर 6 डबल क्रोशिया, 1 2 3 4 5 और ये 6, यहाँ पर 2 चेन्स और फिर से यहाँ पर 1 2 3 4 और ये 5, के बाद हम यहाँ पर 1 2 3 चेन्स लेंगे और इसके अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। ये देखें, पीछे से इस तरह से है और आगे से इस तरह से। अब हम दोबारा यहाँ पर 3 चेन्स बनाएंगे, 1 2 3 और 1 डबल क्रोशिया इस सुराख के अंदर, 2 चेन्स, 1 2 और अब हमने ये जो इन दो के दरमियान जगह है, यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर हमने 1 डबल क्रोशिया बनाना है, फिर 2 चेन्स और इस सुराख के अंदर 2 डबल क्रोशिया बनाने हैं, फिर 2 चेन्स और इन दोनों के दरमियान ये जगह है, यहाँ से 1 डबल क्रोशिया, 2 चेन्स और फिर से इस दायरे के अंदर 2 डबल क्रोशिया। अब हमने यहाँ पर 1 2 3 चेन्स और फिर से इस दायरे के अंदर 5 डबल क्रोशिया बनाने हैं। ये टोटल हमारे पास 6 हैं। यहाँ पर 2 चेन्स और इसको घुमा लीजिए, यहाँ पर 6 डबल क्रोशिया, इस डबल क्रोशिया के यहाँ पर सिंगल क्रोशिया, देखिए। अब इसको वापस घुमाकर इन 2 डबल क्रोशिया के दरमियान यहाँ पर 6 डबल क्रोशिया, 1 2 चेन्स और अब इस तरफ 6 डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया के ऊपर
सिंगल क्रोशिया, अब लास्ट में फिर से यहाँ पर 6 डबल क्रोशिया, दो चेन्स, घुमा के यहाँ पर वापस लास्ट में 1 2 3 4 और ये 5 डबल क्रोशिया और यहाँ पर 1 2 3 चेन्स और फिर इस दायरे के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे हमने बंद कर लिया। ये इस तरह से बनेगा। अब आपको जितनी लंबाई चाहिए उतनी बना लीजिए, कम ज़्यादा आप अपनी मर्जी का बनाइए। ये अब हम मुकम्मल करते हैं। हमें जितनी लंबाई चाहिए थी हमने बना ली। अब हमने यहाँ पर लास्ट में 1 2 3 चेन्स और वापस इसके अंदर डबल क्रोशिया। अब आगे बढ़ जाइए, यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, फिर इस दायरे के अंदर 2 डबल क्रोशिया, आगे 1 डबल क्रोशिया और यहाँ पर लास्ट में 2 डबल क्रोशिया। स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम मुकम्मल कर लेंगे। ये देखिए, अब हम इसके पीछे यहाँ पर ये हमने ख़त्म किया है, यहाँ पर इसके पीछे यहाँ पर स्लिप नॉट हमने बनाई हुई है। अब हम यहाँ पर 15 चेन्स बनाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 और फिर उसी जगह पर स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे और काट लेंगे। अब हमने ये जो मुकम्मल किया है, इसका दूसरा पार्ट बिल्कुल इसी तरह बनाएंगे। इसका हमने ये दूसरा हिस्सा भी मुकम्मल कर लिया है। अब हम इसको दरमियान से सुई की मदद से सी लेंगे। ये बटन हम यहाँ लगाएंगे।
बटन लग चुके हैं और फेस मास्क बैंड मुकम्मल हो गया। अब हम इसके ऊपर मोती लगाएंगे। अब हम ये वेलवेट का रिबन यहाँ लगाएंगे।